अक्सर आपने किसी को सोते वक्त खराटे लेते हुए दिखा ही होगा। खराटे मारने वाला आदमी तो मस्त सोया रहता है, मगर उसके आसपास के लोगों की नींद खराब हो जाती है। आपने कभी सोचा है कि खराटे क्यों आते हैं और इसे आप कैसे रोक सकते हैं? अगर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दे। खराटे आने के कई कारण हो सकते हैं। खराटे जीभ, गले, मुंह और श्वास नली के कारण हो सकता है। जब आप सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तब इन अंगों में मूवमेंट होती है, जिससे खराटे आते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप सोते हैं तो आपके शरीर के हिस्से स्लेक और कंप्रेस हो जाते हैं। साइकोलॉजिस्ट कैथरीन हॉल एंड हैप्पी बेड्स ने कहा कि सोने से पहले AEIOU को जोर जोर से दौड़ाने से खराटे का समाधान हो जाता है।